हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे आज की इस नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे हमारे पास में होम थिएटर है इंटेक्स कंपनी का। तो इसका जो प्रॉब्लम है कि इसका बेस वगैरह सब कुछ चालू है और इसका जो आउटपुट स्पीकर है, मतलब ये जो स्पीकर है हमारा ट्रेबल, वो नहीं बज रहा है। ये हमारा जो होम थिएटर है वो 4+1 का है। तो ये देखिए, इसमें 4 स्पीकर लगते हैं। तो इसमें एक नहीं 2 स्पीकर लग रहे हैं। मतलब हमारी जो एक आईसी है, मतलब ये 2 आईसी और एक आईसी बेस के लिए, मतलब ऐसी 3 आईसी वाला होम थिएटर है। तो इसमें जो 2 ए साइड से बज रहे हैं, हमारा जो ट्रेबल है ये वाला, और एक साइड से नहीं बज रहा है। तो देखते हैं आज इसका फॉल्ट क्या है। तो पहले तो मैं आपको इसका बता दूँ प्रॉब्लम। तो अभी मैं इसको चालू करता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, तो ये जो है हमारा, अभी मैंने इसमें पेन ड्राइव लगाई यूएसबी, तो उसके ऊपर चल रहा है और ये हमारा चालू हो गया। अभी मैं आपको दिखाता हूँ लगा के। तो ये देखिए, अभी जो मैंने स्पीकर है इसके अंदर ये लगा है कॉर्ड, लेकिन ये बज नहीं रहा। लेकिन मैं इधर लगाऊंगा इस साइड में, तो ये देखिए दोस्तों, ये इधर साइड में बज रहा है और इधर भी बज रहा है। लेकिन ये जो है दो इस साइड का FR/SR लिखा है, सराउंड सेंटर, और ये FR/SR लिखा है, यहाँ पे नहीं बज रहा है। ये देखिए, हमारा जो बेस है वो चालू है और ये जो 2 रहे थे हमारे ऊपर के, वो इनपुट के लिए, मतलब हम ऑक्स केबल पे बजा सकते हैं। ये विदाउट ब्लूटूथ वाला है। तो देखते हैं आज का प्रॉब्लम क्या है। अभी मैं आपको दोस्तों ज़्यादा बजा के नहीं बताऊंगा, नहीं तो इस पर कॉपीराइट आ जाएंगे। तो अभी जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको बजा के बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारी प्लेट है वो 3 आईसी वाली है, मतलब एक बेस के लिए और 2 जो हमारी ट्रेबल है इसके लिए रहती है और एक बेस के लिए है। तो इसमें की जो एक आईसी है उसके अंदर प्रॉब्लम है। सबसे पहले हम इसके जो है वोल्टेज वो चेक कर लेंगे और बाद में देखते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, अभी मैंने जो होम थिएटर है वो चालू कर दिया है। अभी हम ये जो मल्टीमीटर है इसको DC वोल्ट 200 पे सेट कर लेते और हमारा जो एक पिन है उसको ग्राउंड कर लेते। तो हमारा जो ग्राउंड है ये है, इस पर भी दे सकते हैं हम, इसके ऊपर दे देते। और ये जो पहली पिन है यहाँ पे वोल्टेज गिन लेते, यहाँ पर 0 बता रहा है। यहाँ पर देखिए 15 वोल्ट है, एक साइड से -15 बताएंगे, और इधर 30 वोल्ट है और इधर 15 वोल्ट है, और इधर साइड से 15 वोल्ट, इधर साइड से। ये तो हमारी आईसी जो है ये बराबर है, और यहाँ की जो आईसी है यहाँ पर कम वोल्टेज दिख रही है अभी। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो वोल्टेज है वो बराबर है, और ये बीच वाली जो पिन रहती है हमारी वो ग्राउंड रहती है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर 7 वोल्ट के करीब बता रहा है, और ये देखिए यहाँ पर वोल्टेज है वो बराबर है, और इधर साइड से भी बराबर है। लेकिन ये जो हमारी बीच वाली है यहाँ पर वोल्टेज का थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, 7 वोल्ट के करीबन बता रहा है, और इधर साइड से भी, और यहाँ पर बराबर है। मतलब एक जो हमारी, एक हमारी बेस के लिए है और ये ट्रेबल के लिए, और ये बीच वाली भी ट्रेबल के लिए। तो अभी इसको चेक कर लीजिए। और आप जब भी दोस्तों काम करेंगे इलेक्ट्रिक का कुछ भी, मैं हर वीडियो में बताते रहता हूँ। तो ये आपका जो है टेबल वो लकड़े का होना चाहिए, और पैर में चप्पल वगैरह कुछ अर्थिंग नहीं मिलने को ना। तो इस टाइप से आप कोई भी काम करिए। तो अभी देखिए हमारा जो होम थिएटर वो चालू कंडीशन में। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप पूरा प्रिकॉशन लेके कुछ भी काम करेंगे तो आपको करंट लगने की संभावना नहीं है। और ये जो भी है ये सब अग्नि चालू इलेक्ट्रिक में करना पड़ता है। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं इसका प्रॉब्लम क्या है। तो अभी मैं होम थिएटर को बंद कर लेता हूँ और चेक करता हूँ बारी बारी से। सबसे पहले तो हम इसकी जितनी भी लीड है सब ओपन कर लेते। जो हमारी आईसी है वो ब्रेक हो चुकी है, देखिए आपको ऐसी दिख रहा होगा शायद, मैं जूम करके बताने की कोशिश करता हूँ। तो ये ऐसी जो हमारी ये है आईसी जल चुकी है, यहाँ पर दिख रहा है, और ये पूरी ब्रेक हो चुकी है। देखिए मैं आपको निकालने के बाद बताऊंगा। अब ये दिख नहीं रहे, बहुत ही अंदर है वो आईसी। तो मैं इसको फटाफट ओपन कर लेता हूँ और बाद में बताता हूँ आपको। तो देखिए दोस्तों, इसकी जो वायरिंग है मैंने निकाल लिया है। और आप भी ध्यान से देखिए कि मतलब जब भी आप, हर एक होम थिएटर में अलग अलग वायरिंग रहती है, लेकिन सर्किट एक ही यूज़ रहता है। जो भी इंटेक्स वगैरह 90% तो यही सर्किट यूज़ होता है अभी तक जो मैंने देखा है। तो ज़्यादातर यही यूज़ हुआ है।
तो आप भी जो इसके वायरिंग है खोलने के टाइम में अच्छी तरह से देखिए कौन सा वायर कहाँ से निकाला है, नहीं तो आपके होम थिएटर में प्रॉब्लम आ सकता है। देखिए दोस्तों अभी इसका स्क्रू ओपन कर लिया है। अभी इसको कैसे ओपन करना है मैं वो भी बताता हूँ आपको। तो उसके लिए आपको ज़रूरत गिरेंगी एक ये ब्रश, ज़्यादातर मैं ये ब्रश का यूज़ करता हूँ। और इसका ये भी आता है डिसोल्डरिंग वायर भी आता है इसका, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं ब्रश से। ये हमारी जो आईसी है ये पूरी तरह से ब्रेक हो गई थी, ये आईसी जली वाली है। अभी हम इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे नई आईसी। तो देखिए दोस्तों अभी मैंने इसके अंदर लाइन दे दी है, तो अभी मैं इसके पहले वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। अभी इस साइड में देखिए वोल्टेज बराबर है, स्टेबल नहीं है, लेकिन अभी इसके अंदर आईसी नहीं है। तो दोनों तरफ की जो सेमी रहने को ना, इस साइड की पिन देखिए और इस साइड की पिन, और इधर से और इधर साइड से 15 वोल्ट वो भी बराबर है। तो इसका मतलब जो हमारा इलेक्ट्रिक सप्लाई वो बराबर है। आप कभी भी डायरेक्ट है कि नहीं आईसी इंस्टॉल ना करें दोस्तों, नहीं तो दोबारा से वही प्रॉब्लम आ सकती है आपकी। तो अभी देखिए मेरे पास में नई आईसी है। ये देखिए दोस्तों ये नई आईसी है अभी, और ये जो थी हमारी पुरानी वाली, ये देखिए पूरी ब्रेक हो गई थी, और ये नई वाली है। तो अभी हम इसके अंदर नई वाली इंस्टॉल करते हैं। अगर आप दोस्तों नए हो हमारे चैनल में तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी और वीडियो देखने के लिए। मैं ऐसी और वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। हाँ तो दोस्तों देखिए अभी मैंने इसके अंदर नई आईसी जो है वो इंस्टॉल कर लिया है। अभी हम इसको अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेते हैं। सोल्डरिंग कर लिए दोस्तों। अगर आपके दाग इधर उधर फैल जाए तो आप इसको ब्रश से साफ़ कर लीजिए थिनर का यूज़ करते हुए। आप इसका थिनर का यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर, तो जो भी आजू बाजू में लग जाता है दाग तो वो निकल जाता है आसानी से। तो अभी मैंने इसको परफेक्ट लगा लिया, तो अभी इसको साफ़ नहीं करूँगा। और इसकी जितनी भी वायरिंग निकाली थी तो वो हिसाब से मैं इसको अभी जो कंडीशन में निकाली थी अब इसको वो हिसाब से असेंबल कर लेते। तो देखिए दोस्तों अभी मैंने इसके अंदर जो है वायरिंग वो पूरी लगा लिया है। अभी इसको मैंने इलेक्ट्रिक पावर भी दे दिया। अभी मैं इसको चालू करता हूँ, ये चालू कर दिया। और अभी इसका जो मोड है, तो देखिए दोस्तों अभी होम थिएटर चालू कर दिया मैंने। अभी आपको बजा के बताता हूँ। ये जो हमारा ट्रेबल है, तो हमारा जो इस साइड का था इधर से ये आउटपुट है, तो इधर साइड से जो हमारा आवाज़ आ रहा था और इस साइड से नहीं आ रहा था। तो देखिए अभी इस साइड से भी चालू हो गया।